हम चैप्टर नंबर 9 दैट इज़ नेचर ऑफ लाइट ऑफ फर्स्ट ईयर फिज़िक्स सिंस टेक्स्ट बुक बोर्ड को स्टडी करेंगे। उसमें सबसे पहले हमारा टॉपिक है लाइट। स्टूडेंट्स, लाइट क्या है? लाइट एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है जो कि ट्रेवल करती है स्पेस के अंदर, और स्पेस एम्प्टी है, उसको मीडियम की ज़रूरत नहीं भी होती और वो स्पेस के अंदर ट्रेवल करती है। और लाइट जो है वो एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में चेंज भी हो सकती है। हमारी जो भी कायनात हम इर्द गिर्द अपने देखते हैं वो डिपेंड करती है लाइट के ऊपर। अगर लाइट नहीं है तो हम किसी चीज़ को देख नहीं सकते। दूसरे अल्फाज में हम कह सकते हैं कि ज़मीन के ऊपर कायनात के अंदर जो भी चीज़ें हैं वो लाइट की मरहून मिन्नत है। अगर लाइट ना होती तो लाइफ भी नहीं। अब हम चलते हैं आगे की तरफ। स्टूडेंट्स, आपने देखा होगा कि लाइट के ऊपर मुख्तलिफ़ साइंटिस्ट ने मुख्तलिफ़ थ्योरीज़ मुख्तलिफ़ टाइम्स में दी हैं। कुछ साइंटिस्ट ने ये कहा कि लाइट जो है वो पार्टिकल नेचर रखती है, और कुछ ने कहा कि लाइट जो है वो वेव नेचर रखती है। ठीक है, तो ये दोनों चीज़ों को हम आगे चल के डिस्कस करेंगे कि किस साइंटिस्ट ने कहा कि लाइट जो है वो पार्टिकल नेचर है और किस साइंटिस्ट ने कहा कि लाइट जो है वो वेव नेचर है। इन दोनों को मर्ज करके कंक्लूड किया गया कि लाइट जो है वो डुअल नेचर रखती है। अब ये हमें पता चला कि लाइट जो है वो पार्टिकल नेचर भी है और वेव नेचर भी है। किसी टाइम वो एज अ पार्टिकल एक्ट करती है और कभी कभी वो एज अ वेव एक्ट करती है। ठीक है, अब उनके ऊपर बहुत सारे साइंटिस्ट ने काम किया। मेनली हम 4 थ्योरीज़ को देखेंगे, जिसमें है न्यूटन्स कॉर्पस्कुलर थ्योरी ऑफ लाइट, और हाइगन्स वेव थ्योरी ऑफ लाइट, मैक्सवेल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी ऑफ लाइट, और प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी ऑफ लाइट। अब वन बाय वन हम एक एक थ्योरी को चल के डिस्कस करते हैं कि क्या साइंटिस्ट ने कहा। पहले हम आते हैं न्यूटन्स कॉर्पस्कुलर थ्योरी ऑफ लाइट के ऊपर। स्टूडेंट्स, अगर आप इसको गौर से देखें तो न्यूटन जो है इन दी मिडल ऑफ 17th सेंचुरी उसने ये प्रपोज किया कि लाइट जो है वो टाइनी पार्टिकल्स के ऊपर कंसिस्ट करती है, जिसको हम कहते हैं कॉर्पस्कल्स। ये कॉर्पस्कल्स जो है किसी भी सोर्स से जब इमिट करते हैं तो बहुत ही तेज़ी के साथ जो है स्पीड ऑफ लाइट जिसको हम कहते हैं, बहुत ही स्पीड के साथ वो स्ट्रेट पाथ में मूव करते हैं। और जब ये लाइट जो है हमारी आँखों के अंदर पड़ती है तो हमें देखने की जो है एक वो सेंसेशन प्रोड्यूस होती है। ठीक है, इन पार्टिकल्स को हम कहते हैं कॉर्पस्कल्स, और इन कॉर्पस्कल्स के नाम के ऊपर इस थ्योरी का नाम पड़ा न्यूटन्स कॉर्पस्कुलर थ्योरी ऑफ लाइट। इस थ्योरी ने हमें ये एक्सप्लेन किया कि लाइट जो है वो पार्टिकल नेचर है, और इसने शेडोज़ को भी हमें बताया कि अगर लाइट किसी बैरियर के ऊपर पड़ती है तो फिर उसका शेडो जो है बैकवर्ड में वो बन जाता है। और इससे हमें ये भी पता चला कि लाइट जो है वो स्ट्रेट पाथ में मूव करती है। और आगे चल के उसने हमें ये भी बताया कि भाई जैसे लाइट अगर किसी बैरियर के ऊपर लगती है तो वो रिफ़्लेक्ट होती है, यानी रिफ़्लेक्शन के फिनोमेना को भी ये थ्योरी एक्सप्लेन करती है। जस्ट लाइक कि अगर एक बॉल किसी वॉल के ऊपर लगता है तो वॉल के साथ टकराने के बाद वो बाउंस होता है, रिफ़्लेक्ट होता है। इसी तरीके से उसने पार्टिकल की बुनियाद को वॉल के साथ रिजेंबल करते हुए बताया कि जैसे बॉल रिफ़्लेक्ट हो रहा है, इसी तरीके से ये पार्टिकल भी किसी बैरियर के साथ लग के वो भी रिफ़्लेक्ट होते हैं। तो रिफ़्लेक्शन के फिनोमेना को भी कॉर्पस्कुलर थ्योरी जो है वो एक्सप्लेन करती है। लेकिन प्रॉब्लम आगे क्रिएट होगा कि जब रिफ्रैक्शन की बात हुई, यानी लाइट जब डेंसर मीडियम में ट्रैवल करती है तो क्या होता है। यहाँ पे आके न्यूटन्स थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया। उस टाइम तक तो उसको यही लगा कि लाइट जो है किसी डेंसर मीडियम में जब ट्रैवल करती है तो वो स्पीड से मूव करेगी, क्योंकि उसने ये सोचा कि पार्टिकल्स नेचर है तो डेंसर मीडियम में पार्टिकल एक दूसरे के बहुत करीब होते हैं, तो उस करीब कुर्बत की वजह से लाइट जो है वो फास्टर मूव करेगी। लेकिन आगे चल के जो है कुछ साइंटिस्ट आए, उन्होंने फोकार्ट जो है वो जब आया तो उसने ये कहा कि नहीं, लाइट जो है वो डेंसर मीडियम में स्लो मूव करेगी और लाइटर मीडियम में फास्ट मूव करती है। तो जो रिफ्रैक्शन का फिनोमेना है जिसकी बेस पे न्यूटन ने ये कहा कि लाइट डेंसर मीडियम में फास्ट मूव करती है, वो रॉन्ग प्रूव हो गया। ठीक है, और ये थ्योरी हमें बहरहाल ये बताती है कि लाइट रिफ्लेक्ट भी करती है, रिफ्रैक्ट भी करती है, और इंटरफेरेंस ऑफ लाइट को ये एक्सप्लेन ना कर पाई, क्योंकि इंटरफेरेंस ऑफ लाइट जो है वो ओनली ऑन द बेसिस ऑफ वेव नेचर ही हम प्रोड्यूस कर सकते हैं, यानी उसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। ठीक है यू। अच्छा, उसके बाद अगर हम आते हैं आगे तो हमारी दूसरी थ्योरी है हाइगन्स वेव थ्योरी ऑफ लाइट। हाइगन्स जो है
वो भी न्यूटन के टाइम का ही था, लेकिन क्योंकि उस वक्त न्यूटन का बहुत बड़ा दौर था, लोग न्यूटन की बात को सुनते थे, उसकी बात पे ज़्यादा यकीन रखते थे, तो इसलिए हाइगन की वेव थ्योरी को उन्होंने इतना ध्यान नहीं दिया। हाइगन ये कहता है कि लाइट जो है वो इमिट करती है किसी ल्यूमिनस बॉडी से इन द फॉर्म ऑफ वेव्स, ठीक है। लेकिन मसला ये था कि अगर वेव नेचर की अगर लाइट है तो जाहिर सी बात है वेव को ट्रैवल करने के लिए किसी मीडियम की ज़रूरत होगी। तो अब उन्होंने ये अज्यूम किया कि पूरा का पूरा जो स्पेस है वो फिल्ड है एक मीडियम के साथ, जिसको हम कहते हैं ईथर। तो उस ईथर में से वो लाइट जो है इन द फॉर्म ऑफ वेव ट्रैवल करते हुए हमारे पास आती है, ठीक है। और उसने ये भी हमें बताया कि ये ईथर जो है पूरी दुनिया, पूरी जो स्पेस है वो इससे फिल्ड है। लेकिन आगे चल के हमें ये भी पता चला कि ये ईथर को एग्जिस्ट नहीं करता, तो वो ईथर का फिनोमेना भी आगे चल के ख़त्म हो गया, ठीक है। अच्छा, ये थ्योरी हमें ये बताती है ऑन द कॉन्ट्रेरी ऑफ न्यूटन ने ये कहा कि लाइट जब डेंसर मीडियम से ट्रैवल करती है तो फास्ट मूव करेगी, लेकिन हाइगन ने ये कहा कि लाइट जब डेंसर मीडियम से ट्रैवल करेगी तो वो उसकी स्पीड स्लो हो जाएगी, यानी स्लोअर मूव करेगी। और इस थ्योरी ने हमें लाइट का जो है वो रिफ्लेक्शन का फिनोमेना भी एक्सप्लेन किया, रिफ्रैक्शन का भी, और प्लस में इंटरफेरेंस और डायफ्रैक्शन का भी फिनोमेना बताया। यानी लाइट जो आपस में मिलेंगी तो इंटरफेयर करेंगी, और कभी ब्राइटनेस हमें मिलेगी, कभी डार्कनेस मिलेगी। ये प्रूव करती है कि लाइट जो है वो वेव नेचर रखती है। इंटरफेरेंस तब ही होगा जब वेव नेचर होगी लाइट की। इसका मतलब ये हुआ कि हाइगन अपनी थ्योरी को ऑन द बेसिस ऑफ इंटरफेरेंस प्रूव करता है कि उसकी थ्योरी सही है, ठीक है भी।